गाइस, आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत के महाराष्ट्र राज्य का राजकीय पक्षी हरियल एक ऐसा पक्षी है जो अपना पैर कभी भी धरती पर नहीं रखता है। इन पक्षियों को ऊंचे ऊंचे पेड़ वाले जंगल पसंद हैं। यह अक्सर अपना घोंसला पीपल और बरगद के पेड़ पर ही बनाते हैं। अधिकतर हरियल पक्षी झुंड में ही पाए जाते हैं। यह पक्षी भारत के अलावा नेपाल, श्रीलंका, बर्मा, चीन, पाकिस्तान आदि देशों में भी पाए जाते हैं। तो गाइज, आप ऐसे और अमेजिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के साथ।